to SST College of Arts and Commerce. This is SST Edupedia. I am Assistant Professor Padma Deshpande, and today I am going to cover a topic in International Marketing subject, which is in third year BMS. This is the SEM 6 subject. I'll be telling you today about international marketing environment and marketing research. So friends, in my first unit, we have basically seen what is international marketing, what are the various orientations, that is the EPRG framework, that is the ethnocentric, polycentric, regiocentric and geocentric orientation. What does that mean? How can entry into the international marketing be made? Then what are the tariff and the trade barriers? Then what are the non-tariff barriers? And we had also seen what are the trading blocks. So this was what we had covered in the first unit of this subject. So today I am going to tell you about the international marketing environment. Friends, as you all know, marketing environment basically it's made up of certain factors, which we call it as the micro and the macro environment. The macro environment basically deals with all the aspects of PESTEL, that is political environment, the economical environment, the social environment, the technological environment, the legal environment, the environmental factors that are there in that country. So it is in totality. So similar the way we have studied the marketing environment and the principles of marketing, which was done in your first year BMS, we are going to see the international marketing environment. To understand international marketing environment, first and foremost, we need to understand the economic environment that is prevailing in the international trade and business. So, as you all know, World Trade Organization is an organization which basically governs the trade of the entire world. And there are certain institutions being formed which help the countries, which help the developing countries, the developed countries and the underdeveloped countries. So basically there are certain financial institutions which have been formed. So we are going to basically see what are those financial institutions. In this, we are going to primarily see two main institutions. One is the World Bank and the second is the International Monetary Fund. So let's understand what is the difference between these two and how they provide the assistance. So World Bank was established, both World Bank and IMF, both were established in the year 1944. Now these two institutions came into existence in 1944 when all the countries head, they met at a place known as Bretton Woods. So in this Bretton Woods agreement, it was decided that two institutions will be formed which will provide financial assistance to all the countries. This was basically after the Second World War. What happened was all the countries were facing financial crunch. There were some countries which were completely destroyed. So it was very important that the countries would be rehabilitated and redeveloped. So in an effort to rehabilitate and redevelop, World Bank and IMF both came into existence. Now World Bank, it provides long-term financial assistance to the member countries. So basically there are 188 member countries in the World Bank, in which India is also one of the major participant. India was has played a major role in the formation of the World Bank. So basically the World Bank, it provides not only financial assistance, but it also provides technical and consultancy services. India, as I said, is one of the founder member of the World Bank. Now the World Bank has four affiliates. Four affiliates means we can say four sub-branches. It has IDA, that is International Development Association. It has IFC, that is International Finance Corporation. It has
MIGA, that is Multilateral Investment Guarantee Agency, and it has ICSID, that is International Center for Settlement of Investment Disputes. So basically World Bank में चार affiliates हैं या sub parts हैं जो एक एक aspect को cover करते हैं. जो World Bank का जो role है, what is the objective of World Bank? First and foremost is it helps in funding, it helps in the mobilization of resources in the international market. Then it provides loan, credit worthy loans, जो countries they are creditable, मतलब वो उनको credit देने लायक हैं, they are doing the payments, repayments on time, ऐसे countries को ये long term financial assistance provide करते हैं. They also provide technical assistance to the developing countries. Then they provide infrastructure building के लिए, like say for example एक mega project है, एक बड़ा highway बनाना है या एक port बनाना है, airport बनाना है, तो ऐसे इसके लिए assistance जो रहता है वो World Bank से मिलता है. Then what the World Bank basically does is it helps in the mobilization. जो developed countries के पास जो funds है, financial resources है, वो underdeveloped and developing countries की तरफ mobilize करने में World Bank help करती है. और ये आके foreign investments ज़्यादा से ज़्यादा कहाँ पे कर किया जा सकता है, how all the countries can be developed, इसके तरफ देखती है. So these are the objectives of World Bank. The second institution that was formed was International Monetary Fund. So ये जो International Monetary Fund है, ये अके दो role play करता है. सबसे पहली बात तो International Monetary Fund is an we can say it is a collaboration. इसमें क्या है, as the name says, fund. ये एक fund create किया हुआ है, जो member countries हैं उन्होंने मिलकर एक fund बनाया है, जिससे कि कंट्रीज आके आपस में एक दूसरे को हेल्प कर सके, फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड कर सकते हैं. और ये आईएमएफ का मेजर रोल जो है वो आके इट इंश्योर्स दैट जो फॉरेक्स का जो ट्रांजैक्शंस होते हैं, फॉरेन एक्सचेंज के जो ट्रांजैक्शंस होते हैं, उसमें जो स्टेबिलिटी होती है. लाइक हम जब भी ट्रांजैक्शंस करते हैं तो इंडियन रुपीस का जो वैल्यूएशन है वो वैल्यूएशन अगेंस्ट कुछ फॉरेन करेंसी, आज इंडियन रुपी का वैल्यूएशन अगेंस्ट डॉलर कितना है, आज इंडियन रुपी का वैल्यूएशन अगेंस्ट जैपनीज येन कितना है या अगेंस्ट यूरो कितना है, ये जो वैल्यूएशन होता है ये इट इज बेस्ड, दिस वैल्यूएशन इज नोन एज द एक्सचेंज रेट. सो आईएमएफ इंश्योर्स दैट देयर इज सम स्टेबिलिटी इन द not some but more amount of stability is there in the exchange rate. Then it helps the countries in balancing the balance of payment. Ab ye balance of payment kya hota hai? So basically balance of payment is a balance sheet of a country. अब एवरी कंट्री, जैसे हम एक फाइनेंशियल कोई भी एक कंपनी जो होती है उसका एक बैलेंस शीट होता है जिसमें एसेट्स होते हैं, लाइबिलिटीज होता है. तो सिमिलरली कंट्री के जो ट्रांजैक्शंस होते हैं, कंट्री के जो रेजिडेंस के जो ट्रांजैक्शंस होते हैं विद द आउटसाइडर्स, अभी से फॉर एग्जांपल मिस्टर शाहरुख खान परचेस्ड अ फ्लैट इन दुबई, ओके, तो उनका उन्होंने ट्रांजैक्शन किया, ही इज अ रेजिडेंट ऑफ इंडिया, ही हैज परचेस्ड अ फ्लैट इन दुबई, सो दुबई इज अ फॉरेन कंट्री, तो उन्होंने कोई ट्रांजैक्शन किया है, तो ऐसा जो ट्रांजैक्शन होता है वो ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड होता है बीओपी, दैट इज बैलेंस ऑफ पेमेंट में. अब ये बैलेंस ऑफ पेमेंट जो है इसमें तीन अकाउंट होते हैं, एक करंट एसेट्स अकाउंट, सॉरी एक करंट अकाउंट होता है, एक कैपिटल अकाउंट होता है और एक रिजर्व्स एंड सरप्लस अकाउंट होता है. आपको टू एक्सप्लेन मोर अबाउट दिस बीओपी आई विल कंडक्ट अ सीरीज ऑन इंटरनेशनल फाइनेंस, उसमें हाउ दिस बीओपी में क्या क्या एस्पेक्ट्स आते हैं दैट आई विल कवर. अभी आपको समझने के लिए इतना जरूरी है कि आईएमएफ जो है, जो बीओपी में जो भी अनबैलेंस होता है या इम्बैलेंस जो आता है उसको रेक्टिफाई करने के टाइम पे आईएमएफ की मदद ली जाती है. आईएमएफ प्रोवाइड्स टेक्निकल एंड कंसल्टेंसी सर्विसेज एंड इट एंश्योर्स दैट देयर इज बैलेंस्ड ग्रोथ
of the economy, and it helps in जो भी इक्विलिब्रियम होता है बैलेंस, बीओपी का जो इक्विलिब्रियम है, जो जैसे हम लोग मेरा बैलेंस शीट टैली करने के लिए जो सब चीज़ें करनी पड़ती हैं, वैसे बीओपी को टैली करने के लिए जो सब जरूरी होता है वो आईएमएफ प्रोवाइड करता है, एंड इट एंश्योर्स दैट देर इज बैलेंस्ड ग्रोथ ऑफ इंटरनेशनल ट्रेड. इसके बाद आईएमएफ के और एक मेजर रोल प्ले करता है, दैट इज इट हेल्प्स द कन्वर्टिबिलिटी एक्सचेंज रेट्स जो होती हैं. इसमें क्या होता है, ऑन द बेस ऑफ एक्सचेंज रेट हम इंडियन रुपीज़ को अगर मैं डॉलर में कन्वर्ट करती हूँ या पाउंड में कन्वर्ट करती हूँ तो कितने रेट पे होता है. इसका जो रेट्स जो होता है ना वो एक सर्टन कैलकुलेशंस पे होता है. तो ये जो रेट्स जो होते हैं उसको मेंटेन करके रखना, उसमें एक स्टेबिलिटी रखना, उसको ज़्यादा ऊपर नीचे नहीं करने देने का काम आईएमएफ करती है. मतलब आईएमएफ की निगरानी रहती है, आईएमएफ कीप्स अ वॉच ऑन द एक्सचेंज रेट स्टेबिलिटी, एंड इट मेक्स श्योर दैट फंड्स आर अवेलेबल टू ऑल द मेंबर कंट्रीज. सो दीज आर सम ऑफ द फंक्शंस ऑफ आईएमएफ. वर्ल्ड बैंक जो है वो लॉन्ग टर्म फाइनेंस प्रोवाइड करती है, आईएमएफ जो है वो शॉर्ट टर्म फाइनेंस प्रोवाइड करती है. वो आके एक गार्डियन कोड ऑफ कंडक्ट, मतलब हम एक सेट रूल ऑफ कंडक्ट है इंटरनेशनल ट्रेड में, कौन से रूल्स एंड रेगुलेशंस फॉलो होने चाहिए, क्या पॉलिसीज बनाए गए हैं, इसके ऊपर ये फॉलो हर एक मेंबर कंट्री कर रहा है कि नहीं, ये देखने का काम आईएमएफ करती है. देन इट प्रोवाइड्स टेक्निकल एडवाइस टू द मेंबर्स, इट अंडरटेक्स रिसर्च स्टडीज, देन वो आके ट्रेनिंग प्रोग्राम्स ऑर्गेनाइज करती है कि कंट्रीज आके अपना फाइनेंशियल पॉलिसीज को किस तरीके से, हाउ दे विल इम्प्रूव देयर फाइनेंशियल पॉलिसीज, फिस्कल मेजर्स क्या कर सकते हैं, मॉनिटरी पॉलिसीज क्या कर सकते हैं, व्हाट इज फिस्कल पॉलिसी एंड व्हाट इज मॉनिटरी पॉलिसी. फिस्कल पॉलिसी इज बेसिकली व्हाट एवर एक्सपेंडिचर द गवर्नमेंट डस. ओके, जैसे कि हम अभी वेरी रिसेंटली बजट हुआ था, तो बजट में क्या होता है, कंट्री का इनकम क्या आया है और कंट्री उसके अगेंस्ट क्या एक्सपेंडिचर एलोकेशन कर रही है, ये आ जाता है पूरा फिस्कल पॉलिसी में. जो बजट जो होता है वो फिस्कल पॉलिसी होता है, एंड मॉनिटरी पॉलिसी वो होता है जिसमें आरबीआई आके डिसाइड करती है कि अभी का इंटरेस्ट रेट कितना है. आप हाउसिंग लोन लेते हो, पर्सनल लोन्स लेते हो, उसका जो रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है वो कितना है, देन वॉट इज द करंट, हमारा जो करेंसी का एक्सचेंज रेट है वो कितना है, इकोनॉमिक में हम लोग का जीडीपी कितना बढ़ रहा है, हम लोग का नेट ये प्रॉफिटेबिलिटी कितनी हो रही है, तो ये सब जो है ये मॉनिटरी पॉलिसीज में आते हैं. बिल ऑफ एक्सचेंज भी ये होता है, तो बिल ऑफ एक्सचेंज में डिस्काउंटिंग होता है तो वो कितने रेट पे होना चाहिए. बैंक्स आके आपस में लोन्स देती हैं, इंटर बैंक ट्रांजेक्शन्स होती हैं, तो वो जो रेट्स होती हैं वो मॉनिटरी पॉलिसीज में आती हैं. सो बेसिकली फिस्कल पॉलिसी कैसा होना चाहिए, मॉनिटरी पॉलिसीज में क्या चेंजेस लाने चाहिए ताकि आपका बीओपी बनाए रहे, आपके इंपोर्ट्स कितने होने चाहिए, एक्सपोर्ट कितना हो रहा है, इसका सब जो बैलेंस रहना चाहिए, इसके लिए टेक्निकल एडवाइस इज गिवन बाय आईएमएफ. नाउ वन मोर टॉपिक आई एम गोइंग टू टीच यू अबाउट इज द इकोनॉमिक फॉर्म्स ऑफ इकोनॉमिक इंटीग्रेशन. अब व्हाट हैपेंस इज देर आर सर्टन ट्रेडिंग ब्लॉक्स. मैंने आपको अपने फर्स्ट चैप्टर में बताया था कि देर आर सर्टन ट्रेडिंग ब्लॉक्स, जैसे कि सार्क है, असीन है, नाफ्ता है. सो ये ट्रेडिंग ब्लॉक्स बेसिकली क्या है, दीज आर रीजन्स, लाइक आपस में जो बाजू में जो कंट्रीज हैं उन्होंने अपना एक ग्रुप बनाया हुआ है, एंड दे हैव फॉर्म्ड सर्टन एग्रीमेंट्स अमंग्स देमसेल्फ, ताकि जो ट्रेड होता है वो सिंपलेस्ट फॉर्म में हो करके. एंड अगर बाहर वालों से हम डील कर रहे हैं तो हमारे जो पॉलिसीज होंगे वो उस हिसाब से होंगे. तो देर आर बेसिकली फोर टाइप्स ऑफ इकोनॉमिक इंटीग्रेशन. द फर्स्ट टाइप इज कॉल्ड एज द फ्री ट्रेड एरिया. फ्री ट्रेड एरिया जिसको हम FTA शॉर्ट फॉर्म में बोलते हैं, दिस इज वन ऑफ द मोस्ट सिंपलेस्ट फॉर्म ऑफ इंटीग्रेशन. इसमें क्या होता है, मेंबर्स जो रहते हैं आपस में, वो लोग अपने आप बीच में ही, व्हाट दे डिसाइड इज कि हमारे बीच में जो ट्रेड रिलेशंस रहेंगे उसमें ज़्यादा हम लोग रेस्ट्रिक्शंस नहीं रखेंगे, एंड बाहर वालों के साथ जो भी हम लोग ट्रेड रिलेशंस, जो भी ये कॉन्ट्रैक्ट्स वगैरह करना है वो अपने अपने लेवल पे हर एक जन करके लेगा.
लाइक अभी फ्री ट्रेड एरिया में कैसे होता है, अभी सार्क में इंडिया, पाकिस्तान, श्रीलंका सभी लोग हैं, इन्होंने आपस में एक साफ्ता का एग्रीमेंट किया हुआ है, दैट इज सार्क का फ्री ट्रेड एग्रीमेंट किया हुआ है. तो इसमें क्या होता है, इसमें ये लोग ने डिसाइड किया है कि इंडिया विल हैव, इंडिया जब पाकिस्तान या ये इंडिया जब पाकिस्तान या श्रीलंका या अफगानिस्तान के साथ जो ट्रेड करेगा उसमें वो लोग ज़्यादा कोई रेस्ट्रिक्शंस नहीं रखेंगे, कॉमन टर्म्स एंड कंडीशंस रहेंगे. एंड इंडिया जब चाइना के साथ डील करेगा या इंडिया जब यूएस के साथ डील करेगा तो इंडिया विल हैव इट्स ओन पॉलिसीज. ओके, सिमिलरली पाकिस्तान अपने बाहर वालों के साथ जो भी डीलिंग्स करेंगे दे विल हैव देयर ओन पॉलिसीज. सो दिस इज फ्री ट्रेड एरिया एग्रीमेंट. सेकेंड होता है कस्टम्स यूनियन. कस्टम्स यूनियन में क्या होता है, मेंबर कंट्रीज विल एबॉलिश ऑल द बैरियर्स एंड रेस्ट्रिक्शंस ऑन ट्रेड अमंगस्ट देमसेल्फ. आपस में जो भी ट्रेड रेस्ट्रिक्शंस है, बैरियर्स है, दैट दे विल रिमूव. एंड जो टैरिफ रेट्स जो होती हैं, टैरिफ यानी जो जो टैक्स रेट्स या इंपोर्ट ड्यूटी या एक्सपोर्ट ड्यूटीज वगैरह जो होती हैं, हमने अपने फर्स्ट चैप्टर में व्हाट आर द डिफरेंट टैरिफ रेट्स ये भी मैंने आप लोगों को सिखाया है. तो ये टैरिफ रेट्स जो होती हैं वो आके हम लोग बहुत लो रखेंगे या नेग्लिजिबल रखेंगे, ये मेंबर कंट्रीज के लिए रूल होगा. ओके, एंड जो आउटसाइडर्स होगा उनके लिए हम लोग एक कॉमन यूनिफॉर्म कमर्शियल बैरियर या रेस्ट्रिक्शन यूज करेंगे. सो दिस इज वॉट हैपन्स इन कस्टम्स यूनियन. पहले इसमें क्या था, नो रेस्ट्रिक्शंस अमंग मेंबर्स एंड एवरीबडी विल हैव देयर इंडिविजुअल रेस्ट्रिक्शंस विद नॉन मेंबर्स या आउटसाइडर्स. अब कस्टम्स यूनियन में क्या हो गया, नो रेस्ट्रिक्शंस अमंग मेंबर्स एंड यूनिफॉर्म रेस्ट्रिक्शंस फॉर आउटसाइडर्स. सभी मेंबर्स एक ही यूनिफॉर्म रेस्ट्रिक्शंस हम लोग डिसाइड करेंगे और वही टर्म्स एंड पॉलिसीज हम जितने भी बाहर वालों के साथ करते हैं वो कॉमनली हम लोग यूज करेंगे. तीसरा टाइप ऑफ इंटीग्रेशन होता है कॉमन मार्केट. सो कॉमन मार्केट में बेसिकली क्या होता है, यहाँ पे जो मेंबर कंट्रीज हैं वो लोग आके आपस में कोई भी रेस्ट्रिक्शंस नहीं रखेंगे, दे विल एबॉलिश ऑल द ट्रेड बैरियर्स एंड रेस्ट्रिक्शंस अमंग द मेंबर्स. दे विल एडॉप्ट कॉमन कमर्शियल पॉलिसीज, मतलब आपस में भी जो ट्रांजैक्शंस नॉन मेंबर्स के साथ कर रहे हैं वो भी कॉमन होगा, जो हमारे कस्टम्स यूनियन में भी था. एंड तीसरा एक ऐड हो जाता है कि यहाँ पे दे विल अलाउ फ्री मूवमेंट ऑफ ह्यूमन लेबर एंड कैपिटल अमंगस्ट द मेंबर कंट्रीज. हर एक स्टेज में कैसे होता है, देर इज एन इंक्रीमेंट. पहले स्टेज में कैसे था कि नो रेस्ट्रिक्शंस, आउटसाइडर्स के साथ हर एक जन अपना अपना रेस्ट्रिक्शन कर सकता है. दूसरे कंडीशन में क्या हो गया, नो रेस्ट्रिक्शंस, यूनिफॉर्म पॉलिसी बाहर वालों के साथ. थर्ड इसमें क्या हो गया, नो रेस्ट्रिक्शंस इन ट्रेड अमंगस्ट मेंबर्स, यूनिफॉर्म पॉलिसीज फॉर नॉन मेंबर्स. एंड और एक एक ऐड हो गया कि अभी हम लोग आपस में जो भी हमारे कंट्रीज में जो भी मूवमेंट ऑफ लेबर होता है, कैपिटल होता है, उसमें भी वी विल फॉलो फ्री मूवमेंट, मतलब उसमें कोई रेस्ट्रिक्शंस नहीं होगा. एंड द लास्ट टाइप इज नोन एज इकोनॉमिक इंटीग्रेशन. सो इकोनॉमिक इंटीग्रेशन में क्या होता है, ये जो कॉमन मार्केट के जो तीन कंडीशंस है, दैट इज ऑल द मेंबर्स में कोई भी ट्रेड रेस्ट्रिक्शंस नहीं होगा, बाहर वालों के साथ यूनिफॉर्म पॉलिसीज होंगे, एंड फ्री मूवमेंट ऑफ, थर्ड कंडीशन जो है फ्री मूवमेंट ऑफ ह्यूमन लेबर एंड कैपिटल जो है वो भी होगा. एंड और एक एक फोर्थ एस्पेक्ट ऐड हो जाता है इसमें आके, दे विल फॉलो कॉमन करेंसी, दे विल फॉलो कॉमन फिस्कल पॉलिसी. ये जो इंटीग्रेशन है ये ओनली एंड ओनली वन ग्रुप ने अचीव किया है, दैट इज द यूरो. यूरो कंट्री, यूरोपियन नेशंस जो हैं उन्होंने यूरो करेंसी को अपनाया है. उनके जो फिस्कल पॉलिसीज है, कमर्शियल पॉलिसीज है, उनके जो ट्रेड पॉलिसीज हैं, उनका जो इंफ्रास्ट्रक्चर पॉलिसीज है, उनका जो इन्वेस्टमेंट पॉलिसीज है, उनके मॉनिटरी पॉलिसीज हैं, जितने भी मेंबर्स यूरो जोन में हैं उनके सबके
कॉमन पॉलिसीज हैं. देर आर अबाउट 23 कंट्रीज, 23 26 कंट्रीज के बीच में ये एक यूनियन बनाया हुआ है विच इज़ नोन एज यूरोपियन यूनियन. तो इन्होंने कॉमन करेंसी भी यूज़ किया है और ये कंट्रीज में आप एक बार वीज़ा लोगे तो यू कैन ट्रैवल ऑल द कंट्रीज ऑन दैट वन वीज़ा इन द यूरोपियन यूनियन. सो दिस हैज़ बीन अचीव्ड ओनली बाय one that is Eurozone. So these are the different forms of integration. I will continue with this concept in my next chapter. Till then, all of you all take care and stay connected. Bye-bye.